लेट्स लर्न फ्रॉम नेचर। नेचर हमें सब कुछ सिखाती है, सिर्फ हमें परसेप्शन चाहिए, वो आंखें चाहिए जिसे हम भाप सकें या उसे समझ सकें। बटरफ्लाई, आप सबको पता होगा, वो रस पीती है फ्लावर्स का, लेकिन वो हर एक फ्लावर पे नहीं बैठती। वो कुछ ही फ्लावर्स पे बैठती है, उसे सिलेक्ट करती है और उन्हीं का रस लेती है। ऐसा क्यों? ऐसे ही हमारी लाइफ है, हमारे सामने बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ हैं। ये हम पे डिपेंड करता है कि हम किस पे सिलेक्ट करें, वही हमारी आगे लाइफ बन जाती है। हमें भी बटरफ्लाई की तरह इंटेलिजेंट, शार्प और विजडमफुल होना चाहिए, ताकि हम सही अपॉर्चुनिटी ग्रैब करें और लाइफ में सक्सेसफुल रहें। होप यू लाइक दिस स्टोरी। थैंक्स फॉर वॉचिंग।